छत्तीसगढ़ एसटीएफ टीम और कलाहांडी दक्षिण बनखंड विभाग और पुलिस पक्षरु कलाहांडी जिलार कोकसरा ब्लॉक साहाजखोल संरक्षित जंगल निकटरे थिबा खलीगढ़ ग्राम में मिलित चढ़ाऊ बेले 6 देशी बंधुक और शिकार होता वन्यजंतुक विपुल परिमाणर अवशेष अंश उद्धार कर सहित जड़े अभियुक्त को गिरफ्त करथिबा बेले अन्य माने फेरार थिबा सूचना मिली। यहां नहीं आज प्रतिक्रिया रखिथिले डीएफओ कलाहांडी। कलाहांडी साउथ डिवीजन फॉरेस्ट डिवीजन स्टाफ आउ आंपानी पुलिस स्टेशन स्टाफ मिसिकी काली गोटे जॉइंट रेड होता खलीगढ़ गोटे पाड़े से पड़ारे आम गोटे घरे 3टा घरे सर्च होता तो सेठू आम 6टा गन पाइछु जोटा कि इलिगली मैन्युफैक्चर्ड देसी गन ता सहित तार बारूद गुड़ा भी बाहरी वाइल्ड लाइफ आर्टिकल्स भी बाहरी बारहार जॉ बाहरी तापर कुटरार जॉ बाहरी तो वाइल्ड लाइफ आर्टिकल्स भी आम पाइछु। तो से काली रेड सरला परे जो गोटे अभियुक्त को आम डिटेन करिछु। कलाहांडी शिवानंद नायक रिपोर्ट सर्वसाधारण न्यूज।